चलिए आज आप लोगों के लिए एक ख़ास वीडियो लेके आया हूँ। तो इसके लिए मैं वीडियो नहीं बनाता हूँ क्योंकि ऐसे ऐसे काम आता है ना मेरे पास, जो मैं इतना लंबा होता है खुद का भी, इसके लिए मैं वीडियो नहीं बनाता हूँ और आप लोगों को दिखा नहीं पाता हूँ। क्योंकि बहुत ही मेरा मतलब क्या होता है, जब मोबाइल जब मर जाता है ना, तब मेरे पास आता है कस्टमर लेके। तो ये मोबाइल कम से कम दो तीन जगह पे घुमा है, हुआ नहीं। तो इसका क्या हुआ था, इसका लाइट तो जल रहा था मगर लोगो नहीं आ रहा था। तो मैं मदरबोर्ड पे चेक किया, मदरबोर्ड तो बराबर था, लाइन वोल्टेज भी बराबर था। तब मैं एलसीडी को खोला, एलसीडी को खोल के मैं चेक किया, देखा जल गया। तो पहले देख लीजिए, जल गया था। तो उसको मैं जंपर किया और आईसी भी 8 पिन का आईसी था, उसको भी चेंज किया। चेंज करने के बाद ये मोबाइल लोगो आया और चालू हुआ। तो इसके लिए मैं वीडियो नहीं बनाता हूँ और इतना लंबा हो जाता है वीडियो, इसके लिए मैं यूट्यूब में भी नहीं छोड़ता हूँ। खाली बस आप लोगों को एक जानकारी दे रहा हूँ कि कभी भी अगर ऐसे हो, अगर आपका मदरबोर्ड अगर प्रॉब्लम ना निकले, तो आप लोग एलसीडी के पीछे चेक कीजिए, जो उधर कुछ जल गया क्या, ख़राब हो गया, तो उधर चेक करिए। चेक करने के बाद आपका काम सक्सेसफुल हो जाएगा। बस मेरा फ़िलहाल इतना ही था। मैं आप लोगों को पूरा ये रिपेयर करके दिखा नहीं पाया हूँ, आप लोगों को खाली नॉलेज दे रहा हूँ। कभी भी अगर मदरबोर्ड अगर सही रहेगा, लाइट आईसी के पास लोगो अगर वोल्टेज भी, लोगों का वोल्टेज भी बराबर आ रहा है, तो आप लोग एलसीडी पे चेक कीजिए, शायद आप लोगों का काम सक्सेसफुल हो सकता है। मैं तो एलसीडी भी चेक किया तो आईसी भी ख़राब हो गया था, जल गया था। उधर जंपर किया, जंपर करके मैं इस मोबाइल को ऑन किया। ठीक है, तो आप देख लीजिएगा।